वजन कम करने के लिए डाइटिंग जरूरी नहीं है। दरअसल कम खाना या मील्स स्किप करना आपके स्ट्रेस को बढ़ा सकता है। जब आप भूखे रहते हैं तो आपका शरीर कॉर्टिसोल यानी तनाव हार्मोन उत्पन्न करता है, जो वसा भंडारण को बढ़ाता है। पर्याप्त पानी न पीने से भी फैट मेटाबॉलिज्म धीमा हो जाता है। एक्सरसाइज को नजरअंदाज करना भी एक बड़ी गलती है। डाइट और एक्सरसाइज दोनों का संतुलन जरूरी है। और हाँ, सप्लीमेंट्स पर निर्भर रहना भी सही नहीं। असली भोजन ही आपकी सेहत का आधार है। सही तरीके से वजन कम करने के लिए स्वस्थ भोजन और नियमित व्यायाम अपनाएं।